चलो आओ देखते हैं मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, भाई ये जो तुम घोड़े के दौड़ने का आवाज सुनते हो ना, वो कुछ ऐसे पत्थरों और सूखे घास के मदद से बनाए जाते हैं। नंबर 2, और मूवीज में बादल गरजने या बिजली के गिरने का आवाज चावल को एक कटोरे से दूसरे कटोरे में डालने से निकलता है। नंबर 3, अब तुमने इस वाले जेट को पुराने मूवीज में तो पक्का देखा होगा, लेकिन इसके उड़ने का आवाज साइकिल के पहिए को घुमा के निकलता है।